Subscribe Huzefa Study Classes. लॉइन LION लॉइन। लॉइन का मतलब शेर। मॉन्की MONKEY मॉन्की। मॉन्की का मतलब बंदर। एलिफेंट ELEPHANT एलिफेंट। एलिफेंट का मतलब हाथी। टाइगर TIGER टाइगर। टाइगर का मतलब शेर। क्रोकोडाइल CROCODIEL क्रोकोडाइल। क्रोकोडाइल का मतलब मगरमच्छ। डियर DER डियर। डियर का मतलब हिरन। पांडा PANDA पांडा। पांडा का मतलब पांडा। गोरिला GORILLA गोरिला। गोरिला का मतलब बनमानस। ज़ेब्रा ZEBRA ज़ेब्रा। ज़ेब्रा का मतलब ज़ेब्रा। वुल्फ WOLF वुल्फ। वुल्फ का मतलब भेड़िया। ज़ुराफ GIRAFFA ज़राफ। ज़राफ का मतलब ज़राफ। कैंगरू KANGAROO कैंगरू। कैंगरू का मतलब कैंगरू। लोमड़ी फॉक्स FOX फॉक्स। फॉक्स माने लोमड़ी। बैट बैट का मतलब चिमगादड़। चिमगादड़ का मतलब चिमगादड़। ईगल EAGLE ईगल। ईगल का मतलब चील। हिप्पोपोटेमस। हिप्पोपोटेमस का मतलब गैंडा। माउस MOUSE माउस। माउस का मतलब चूहा। बेयर BEAR बेयर। बेयर का मतलब रीच। लेपर्ड LEOPARD लेपर्ड। लेपर्ड का मतलब चीता। मैंगोज MONGOOES मैंगोज माने नेवला। लॉइन LION लॉइन। लॉइन का मतलब शेर। मॉन्की MONKEY मॉन्की। मॉन्की का मतलब बंदर। एलिफेंट ELEPHANT एलिफेंट। एलिफेंट का मतलब हाथी। टाइगर TIGER टाइगर। टाइगर का मतलब शेर। क्रोकोडाइल CROCODIEL क्रोकोडाइल। क्रोकोडाइल का मतलब मगरमच्छ। डियर DER डियर। डियर का मतलब हिरन। पांडा PANDA पांडा। पांडा का मतलब पांडा। गोरिला GORILLA गोरिला। गोरिला का मतलब बनमानस। ज़ेब्रा ZEBRA ज़ेब्रा। ज़ेब्रा का मतलब ज़ेब्रा। वुल्फ WOLF वुल्फ। वुल्फ का मतलब भेड़िया। ज़ुराफ GIRAFFA ज़राफ। ज़राफ का मतलब ज़राफ। कैंगरू KANGAROO कैंगरू। कैंगरू का मतलब कैंगरू। लोमड़ी फॉक्स FOX फॉक्स। फॉक्स माने लोमड़ी। बैट बैट का मतलब चिमगादड़। चिमगादड़ का मतलब चिमगादड़।
ईगल, EAGLE, ईगल, ईगल का मतलब चील। हिप्पोपोटेमस, हिप्पोपोटेमस का मतलब गैंडा। माउस, MOUSE, माउस, माउस का मतलब चूहा। बेयर, BEAR, बेयर, बेयर का मतलब रीच। लेपर्ड, LEOPARD, लेपर्ड, लेपर्ड का मतलब चीता। मैंगोज, MONGOOES, मैंगोज माने नेवला।